तो हाय गाइस, कैसे हो आप। और इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं शॉटगन चैलेंज। और हमारी लैंडिंग तो बहुत टट्टी हुई है, पर फिर भी देखना हमारा लैंडर है और हार्पिक पी के बैठा था, इसलिए उसने गलत लैंडिंग करा दी। और मैं भी अभी ऑफलाइन था 2 मिनट के लिए, पर फिर भी देखो कैसे हम जीतते हैं नहीं जीतते। प्लीज यार प्लीज, ये कहाँ पे उतार रहे हैं? कहाँ पे उतार रहे हैं? और इन 2 घरों में हम लूटते हैं और हमारे साथ लोग इधर इतनी शॉटगन मिलती है तो इजी था थोड़ा शॉटगन, और उनको हम दर्द करने जाते ही शॉटगन मिलते हैं और फिर हम मिलते ही वो बंदों पे रेस्ट दूर से थोड़ा पहला Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. और अभी आप देखने वाले हो हमारे KØ का क्लच विद शॉटगन पिस्टल से भी और घुटन से भी। मैं पहले सोचे थे बंद कर दो रिकॉर्डिंग में, बढ़िया हम फ्री में मैच अच्छा नहीं जाएगा, पर 100 में नहीं जाएगा। तो मैं पागलों की तरह यहाँ बैठूँ, मेरे को लगा उसे सीखूँगा नहीं अपने पेज पे, कोई ना हमारा KØ सब संभाल देते हैं। मैं के सामने बैठे आ गया वो। फिनिश कर अरे भयंकर बाबा आ गया। अबे एमोनिया क्या लो का एकदम मस्त घुसने वाला क्लच होता है। आपने कभी घुसने से क्लच देखा नहीं होगा, सोलो वर्सेस सोलो, पर ये हमारा ओपी नूब है, ये कुछ भी कर सकते हैं। और फिर हम यहाँ पे आए, यहाँ पे भी बंदे थे, नोवा कह रहा, उसने कॉल दिया और मैं जल्दी से आ गया। और भाई मेरे को लगा नहीं था मैं इसे मार पाऊँगा, क्योंकि मैं शॉटगन बिल्कुल अच्छा है, ये शॉटगन अच्छी है, रिलोड करते करते ही मारती है। वही ना, खुद हम दोनों शॉक में हो गए भाई मैंने मार कैसे दिया। भाई यही होता है तेरे भाई का जवाब। स्नाइपर चला सकते हैं, शॉटगन चला सकते हैं, हमको लकीली हम तो 4 में नहीं मिल गई और एक लगाने में तो। और पहाड़ पे भी कुछ बंदे फिर ऐसे मारते हैं। मेरे को तो लगा तो मैं मरूंगा। अब भाई शॉटगन गॉड है मेरे को एस्पेल्स के लिए। अब मैं और ये मेरा सबसे बेकार डिसीजन के शॉटगन यही वाली लेने का, F12 के नहीं लेने का। ये मैं बाद में पछता दूँ। अब देखना भी क्या होगा गेम में एंड में, और वो देखते जाओ। ओ भाई इतने सारे स्कोप हो गए मेरे पे। 1 मिनट हम बोल्ट एक्शन तो ले सकते हैं ना। एक अभी मिली थी, मैंने बोला वो बोल्ट एक्शन ले सकते हैं, मैं सोचा ढूंढ लेंगे और वैसे पड़ी मिली। मैं बता रहा था पहाड़ पे बंदे थे, उन्हीं ने चलाई है। और अभी देखना मेरा ओपी शॉटगन का शॉट। अरे भैया
एक बॉडी दिया है मैंने, वो वही मतलब मैंने उसे नॉक कर दिया क्या। तो वैसे हमारा मेरे को लगा 13 किल होगा। अबे मैंने इसे हेड मारा, रुकिए नॉक मारा। और भाई ये क्या मतलब, मैंने वीडियो में खुद देखा, वो उसे हेड मारा, बॉडी मारो, साला मरा नहीं, नोवा के एक शॉट में चला गया। अरे नोवा साला हरामी, मैं इसे एक बॉट मारने नहीं देते, पूरे दिन लड़कियों की तरह रोते रहता है। तो मैंने कहा मारने दे, इसने नहीं मारा। अब देख बेटा, तुझे कभी नहीं मारने दूंगा। हम यहाँ से गाड़ी लेके वापस जा रहे थे, तब वापस मेरे गन शॉट्स आए, तो नोवा पहले ही चला गया था। तो मैं वापस गया पीछे से, इतना हमारे नोवा ने मार दिया था। हमारे पास पेट्रोल कम आता चलेगा और तो हम यहाँ पे आए और यहाँ पे इस कंपाउंड में भी बंदे थे। पहले में पता नहीं था बंदे, हम सीधा जा रहे थे, बंदे वापस मुड़ के आए। देखो हम हारे जीते, क्या हुआ, शॉटगन ना लेने का, पिस्टल के ना लेने का। क्या देखो क्या कह रही थी? हाँ नेड कर दो। Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now. अबे भाई फंसा दिया तुमने। अबे ये रहा। मेरे को लगा एक है। ओ सही है, सही है। वो नीचे सीढ़ियों पे ही खड़ा है, टीपी ले रहा है, डिवाइड दे रहा है, मार दे, डिवाइड दे रहा है, मार दे। अरे भयंकर, अबे नाच रही है देखियो। कहना क्या चाहता है? और हम ये मैच जीते तो नहीं, पर हमने बहुत कोशिश तो की थी, पर जीते नहीं। कोई ना, पर अगली बार जीतेंगे। देखते रहो, हमारी नेक्स्ट वीडियो भी आएगी, इसका पार्ट 2। हालांकि हम वो भी नहीं जीतेंगे, हमें पता है, पर फिर भी ट्राई करेंगे। अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब और जो जो होता है सब ठोक दो, डिसलाइक को छोड़ के। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। बस No, there ain't no stopping now.